कुछ नहीं होगा। एक बात जान लीजिए, लोग जितना हमारा टांग खींचेंगे हम उतना निखर कर आएंगे। आज हमारा चरित्र फिलहाल सोने की तरह हो चुका है, जितना हम गलेंगे, जितना तपेंगे, उतना कुंदन बन के सामने आएंगे। और ये पूरे राज्य ने देखा है विधानसभा के चुनाव में क्या स्थिति थी। पक्ष विपक्ष खत्म हो चुका था, सबके आलोचनाओं के केंद्र में जयराम महतो था। वहाँ से निकल कर हम आए, फर्स्ट अटेम्प्ट में लाखों वोट लेकर आए। तो ये सारी चीज़ें उनको पच नहीं रही है कि हम लोग संघर्ष करते हैं, एक कई दशक हम लोग बिता देते हैं राजनीति में, तब जाकर हम लोग एक स्थान को हासिल कर पाते हैं। ये लड़का कुछ महीनों में और यहाँ तक पहुँच कर आया, ये चीज़ें लोग पचा नहीं पा रहे हैं। निस्संदेह जो हमारी आवाज़ है वह आदिवासियत की आवाज़ है, हमारी आवाज़ खेत खलिहान की है, हमारी आवाज़ गाँव ग्राम की है। और निस्संदेह लोग अपना आशीर्वाद, अपना समर्थन, अपना स्नेह हमें देंगे।